फ्रिज कूलिंग बंद हो गया, वाटर लीक हो रहा है या फ्रीजर में बर्फ जम कर प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है? अगर आप इन प्रॉब्लम्स को इग्नोर कर रहे हैं तो बाद में रिपेयर कॉस्ट और ज्यादा बढ़ सकती है। कूलिंग इश्यू, वाटर लीकेज, कंप्रेसर नॉइज, गैस इश्यू, फ्रीजर आइस बिल्डअप, डोर सील प्रॉब्लम या फ्रिज ऑन होकर भी प्रॉपर्ली कूल ना करना। फ्रिज की ऑलमोस्ट हर मेजर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेकर आया है डायल एंड सर्च। हमारे एक्सपर्ट टेक्नीशियंस फास्ट डोरस्टेप सर्विस के साथ आपके फ्रिज को क्विकली डायग्नोस करके रिपेयर करते हैं, जिससे आपका टाइम भी बचे और एक्स्ट्रा खर्चा भी ना हो। और सबसे बड़ी बात, अभी चल रहा है लिमिटेड टाइम 50% ऑफ ऑफर। जी हाँ, अब प्रोफेशनल फ्रिज सर्विस सिर्फ 299 रुपीज में। तो अगर आप बेंगलुरु में हैं और अपने फ्रिज को जल्दी रिपेयर करवाना चाहते हैं तो अभी कॉल करें डायल एंड सर्च, बेंगलुरु का ट्रस्टेड सर्विस सेंटर।